रात के इस काले अंधेरे में दो प्यार करने वालों को किस तरह से सजा दी जा रही है, आप इस वीडियो में देख और सुन पा रहे होंगे। मामला बरेली का है, जहां प्रेमी को तालिबानी सजा दी गई। गांव वालों ने प्रेमी को लाठी डंडों से जमकर पीटा। ग्रामीणों ने दलित युवक को दीवार में बांधकर लाठियों से बुरी तरह पीटा। मतलब शादी करने के लिए प्लान बना रहे थे, कोर्ट मैरिज जा रहे थे, तो गांव वालों ने देख लिया, उन्हें शक हो गया, तो वो घर में घुस गए, मारपीट करने लगे। हाँ। आप कहाँ थी? हम भी इनके साथ थे, जा रहे थे शादी। घर पे थी? नहीं, अपने घर। हाँ। कहाँ पे घेर के मारा? घर में भी मारा और बाहर में भी मारा। वहीं इस मामले में एसपी सिटी अभिनंदन सिंह का कहना है कि बाइट अभिनंदन सिंह 8 सेकंड से थाना मीरगंज में एक मामला सामने आया, जिसमें कि एक प्रेमी युगल को गांव वालों ने उनकी पिटाई कर दी। तत्काल जैसे पुलिस को ये सूचना मिली, हम लोगों ने तुरंत उन्हें जिला अस्पताल में उनका ट्रीटमेंट कराया और उसके बाद उनकी तरफ से तहरीर लेके आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। लेकिन अभी तक पुलिस की तरफ से आरोपियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई है। परिजन काफी डरे सहमे हुए हैं। एसपीएन न्यूज़रूम से अनुज मिश्रा की रिपोर्ट। Start your career with us. अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।